मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर साहब के पास आया तो पहले जो ना मेरे कमर में खिंचाव था, तो डॉक्टर साहब ने जो इलाज किया अभी, जिससे मैं बहुत रिलैक्स और आराम महसूस कर रहा हूँ। तो दवाएँ कुछ लेनी नहीं पड़ती, जो इलाज सादा इलाज है और जिससे जो ना इंसान को बड़ा अफाका होता है। तो जो मेरे जो कमर में लेफ़्ट साइड पर तकलीफ़ थी, वो मोहरा चढ़ा हुआ था, तो उसका इलाज भी नहीं हो रहा था। मैंने बहुत से इलाज किए डॉक्टरों से, जिससे फ़ायदा नहीं हो रहा था। तो जब मैं डॉक्टर साहब के पास आए 2 दिन में 6 सेशन लिए, और 6 सेशन में और मेरा लेफ़्ट साइड पर जो ना जो दर्द था, वो दर्द अभी सुकून मिला है उससे, और मुझे फ़ायदा हुआ है। लिहाजा ये आसान इलाज है, ज़्यादा पैसे ख़र्च करने की ज़रूरत नहीं है। जितना भी अगर जो भी किसी का ये मसला हो मोहरों का, तो डॉक्टर साहब से रब्ता करें। थैंक यू।